जीएसटी, है ना। तो जो जीएसटी है वो सबसे पहले कहाँ लागू हुआ? तो हमारे घरे फ्रांस के बाद लागू हुआ भारत में। तो जीएसटी को जो पूरा नाम है, जीएसटी का पूरा नाम है गुड्स एंड सर्विस टैक्स, यानी कि माल एवं सेवा कर। अब जो जीएसटी है वो क्या तरह से लगाते हैं? 4 तरह से। पहले लगाते हैं सीजीएसटी, दूसरा लगाता है एसजीएसटी, तीसरा लगाता है आईटीजीएसटी और चौथा लगाता है यूटीजीएसटी, है ना। तो जो सबसे पहला है एसजीएसटी, एसजीएसटी का पूरा नाम है स्टेट छोटे अक्षर गुड्स एंड सर्विस टैक्स, टैक्स। ठीक है। इसके बाद आता है सीजीएसटी। नंबर सीजीएसटी का पूरा नाम क्या है? सेंट्रल गुड्स एंड सर्विस टैक्स। इसके बाद आता है क्या? यूटीजीएसटी। यूटीजीएसटी का फुल फॉर्म है यूनियन टेरिटरी गुड्स एंड सर्विस टैक्स। इसके बाद आता है क्या? आईटीजीएसटी, आईजीएसटी, एक तो बड़े अक्षर बना इंटीग्रेटेड गुड्स एंड सर्विस टैक्स। मतलब ये सीजीएसटी है, सीजीएसटी को राज्य सरकार द्वारा लगाया जाता है, और जो एसजीएसटी है वो केवल राज्य सरकार द्वारा लगाया जाता है, और जो सीजीएसटी है वो केवल केंद्र सरकार द्वारा लगाया जाता है ना। और जो यूनियन टेरिटरी जीएसटी है वो लगाया जाता है केवल केंद्र शासित प्रदेशों पर, है ना। और जो आईजीएसटी है वो होता है एकाधिकृत गुड्स एंड सर्विस टैक्स। मतलब जो कंपनियां एकाधिकार रखते हैं, मतलब कोई भी चीज का निर्माण कर रही हैं और वो पूरा एकाधिकार करते हैं, वही बस बनाते हैं, जिनका एकाधिकार होता है वो उन पर ये टैक्स लगता है ना। अब जो ये जीएसटी है, जीएसटी सबसे पहले भारत में आया, और इसके बाद आया सबसे पहले आया फ्रांस में, और इसके बाद आया भारत में। तो जो सबसे पहले जो जीएसटी की समिति बनी उसका नाम था केलकर समिति, है ना। किसने बनवाई? ये जो समिति बनाई गई ये विजय केलकर समिति द्वारा बनाया गया, मतलब विजय केलकर इसके मुखिया थे। कब बनी? उनके नाम पर यह समिति रखी गई। इसके बाद जब भारत में लागू हुआ तो चूंकि कुछ संशोधन हुए, तो उसके बाद बनी कौन सी समिति? असीमा दास गुप्ता समिति, है ना। इसके बाद बहुत सारे संशोधन हुए, इसके बाद उसे लोकसभा में लाया गया। अगर ये लोकसभा में लाया गया तो ये लाया गया 3 सितंबर 2016 को लोकसभा में पारित हुआ और ये पास हो गया। इसके बाद राज्यसभा में आया, राज्यसभा को हुआ ये 8 अगस्त 2016 को, और राष्ट्रपति के हस्ताक्षर हुए 8 सितंबर 2016 को, है ना। इसके बाद चूंकि सरकार का अनुमान था कि जीएसटी लागू होता है 2% जीडीपी बढ़ेगी, इसके चूंकि बढ़ नहीं पाई और घट गई, है ना। इससे लोगों की कम आय हो गई और रेवेन्यू कम जनरेट हुआ सरकार का, जिससे जीडीपी दर और गिर गई, है ना। इसके बाद जो सबसे पहले राज्य में लागू हुआ था जो जीएसटी, वो भारत के असम राज्य में लागू हुआ, है ना। और जीएसटी लागू करने वाला अंतिम राज्य था कौन? जम्मू कश्मीर। अब जम्मू कश्मीर में लागू हो गया। अब ये जो जीएसटी बिल था वो कौन सा था? ये बिल था 122वां बिल, है ना। और ये संशोधन था, मतलब एक जीएसटी में कई प्रकार के संशोधन हुए, तो ये संशोधन था 101वां संशोधन, है ना। अब जो जीएसटी में कुल सदस्यों की संख्या है कितनी? 33, है ना। 33 इसकी संख्या है। अब जो जीएसटी, जो आईजीएसटी होता है, आईजीएसटी आता है किसमें? आईजीएसटी कौन सा है? ये वाला, ये आता है 269 ए आर्टिकल में, है ना। और जो जीएसटी की काउंसिल समिति बनी थी, है ना, जो जीएसटी की काउंसिल है वो आती है आर्टिकल 279 ए में। ये समिति है जीएसटी की, है ना। ये जीएसटी की आर्टिकल समिति है ना। इसके बाद
जीएसटी में जो जीएसटी के नंबर होते हैं कितने होते हैं? जीएसटी में कुल 15 डिजिट होते हैं, है ना। और 15 डिजिट होने के बाद 15 डिजिट होते हैं, ठीक है। इसके बाद इसमें जो बहुत मदें होती हैं जो जीएसटी के दायरे से बाहर की गई, जैसे पेट्रोलियम हो गया, शराब हो गई, डीजल हो गई, गैस हो गई, बिजली हो गई, इनको किससे बाद जीएसटी के दायरे से बाहर कर, मतलब इनमें किसी प्रकार का जीएसटी नहीं लगेगा, लेकिन भविष्य में ये जीएसटी लग सकता है। इसके बाद जो जीएसटी की चोरी करेगा उस पर क्या होगा? उस पर 5 साल की कार्रवाई की जाएगी, 5 साल की सजा दी जाएगी, है ना। अब जीएसटी में जो मतलब फिर संशोधन करना है किसी राज्य को या केंद्र सरकार को संशोधन करना है, तो उसमें वोटिंग के अधिकार बांटे गए हैं, है ना, जिसमें 1/3 वोटिंग कौन करता है? केंद्र सरकार, और 2/3 वोटिंग करती है राज्य सरकार। इसके बाद जब वोटिंग हो जाती है तो जीएसटी एक इनडायरेक्ट टैक्स है, यानी अप्रत्यक्ष कर। अब जीएसटी का जो सदस्य मुखिया होता है, मतलब जितने भी समितियां बनी हैं उनका जो मुखिया होता है वो होता है वित्त मंत्री, फाइनेंस मिनिस्टर। इसके बाद जीएसटी में 17 इनडायरेक्ट टैक्स, 17 प्रकार के इनडायरेक्ट टैक्स और 23 प्रकार के सेस टैक्स, है ना। अब जीएसटी में बहुत सारी दरें दी गई है ना। तो सबसे पहले जो दर आती है वो आती है शून्य, 0%, है ना। इसमें बहुत सारी चीजें कर मुक्त रखी गई है, जैसे दूध, नमक, शिक्षा, सेवा, ये कर मुक्त रखी गई है। इसके बाद है 0.25, जो 0.25% है वो कच्चे हीरो से संबंधित माल, तो जो कच्चे हीरे निकाले जाते हैं उन पर ये टैक्स लगता है। इसके बाद 3% में क्या आता है? इसमें बहुमूल्य धातुएं, सोना, चांदी, हीरे, आभूषण आदि आते हैं। इसके बाद 5% दर वाली सेवाओं में यात्री, माल परिवहन, व्यय, ये सब आते हैं, दवाइयां, होटल, रेस्टोरेंट सेवा आदि। इसके बाद आता है 12% दर वाली सेवाओं में दवाइयां, स्टेशनरी, खिलौने आदि आते हैं। इसके बाद आता है 18% में क्या क्या आता है? जो चीजें मैन्युफैक्चर होती है, जैसे टेलीविजन, बिस्कुट, चॉकलेट, है ना। इसके बाद आता है 28% दर वाली में माल, आरामदायक, सुविधापूर्ण जो वस्तुएं होती हैं, है ना, जैसे मोटरसाइकिल, स्कूटर, कार, इन पर लगता है। तो जीएसटी की जो सबसे हाईएस्ट दर है वो कौन सी है? 28%। इसके बाद किसी प्रकार का टैक्स नहीं लगता, सबसे ज्यादा टैक्स लगता है 28%, है ना। अब जीएसटी जो होता है, जीएसटी में दो चीजें होती है, या तो इनपुट होता है या आउटपुट होता है। यदि जीएसटी कोई सरकार द्वारा